थोड़े सामने एक डाखंड साहब वाली रही सी कांग्रेस कोई व्यक्ति नहीं जरा इन्होंने कांग्रेस की मदद की थी होगी जिंदगी जगमीत तो बरार पहला संतोष सिंह रंधावा जोशन साहब कुभाया तो साहब पट्टी साहब नथुराम रजिंदर कौर बलूवाना ने ठंडे की जेड़ा साधी लाख थले भी कपेगा केवल उहदेदार लै सकता जेड़ा सा खिलाफ खड़ा होगा असंर नहीं दें कांग्रेस का प्रधान सी, का सी लेकिन तो मैसा कांग्रेस के उम्मीदवार कर रहे मुखानसत करे संविधान में खिलाफ है कदे कद कह दें कि राजा की पगड़ी तो नकली है ਏ ਭਗੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਇਤਾਲੀਏ ਛੋਟੇ ਲੋਗ ਆ ਸਾਡੇ ਬਰਾਬਰ ਕਿਵੇਂ ਆ ਦੇਗਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਤਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋ ਕੁੜੀ ਦਾ ਜਾਕਰ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਤੇ ਸੱਦ ਲਿਆ ਤੇ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਯਾਤਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਸਾਡੀ ਪਗੜੀ ਅਗਲੀ ਹੋਣੀ ਵਾਹ ਉਹ ਇਹ ਕਰਕੇ कि साड़ी प्राप्तता मेरी कुर्सी पे राजा वेंगे वेंग पर ए, शक्ति एक संविधान ने दी है कि कोई भी व्यक्ति राजे के बराबर ही बह सकता है मैंने तो एक ऑफर और दे देगी मैं इनसे माफी मांग लूंगा क्योंकि उन्होंने कहा है कि अब ये ना हो कि इधर उधर से कोई बंदा आ जाए हम ही लड़ेंगे लोकल लेकिन अगर जाखड़ साहब भजन लाल मुंडा भजन लाल सुनिया भजनवाल के मुंडे ने पार्टी सरती कलदीप तो बिशोई आदमपुर हरियाणा तो को पार्टी छत तो इस्तीफा देता अंखर कहने की गल है कि जलों में पार्टी सरती इस अस्तीफा भी देता क्योंकि इस पार्टी ने मैं चोट निशाते बने ਦੇਖੋ ਭਾਈ ਜਦਿਆ ਦੁਆਰੇ ਜਨਾਬ ਲੜਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਆਹ ਹੀ ਸਮਾਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਜਾਖੰਡ ਸਾਹਿਬ 빙ਾਂ ਸਮਾਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਡੰਡਾ ਕੋ ਫਿਰ ਅਸੀਬਾ ਦੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਆਪ ਲੜੇ ਹੋਰ ਜੇ ਆਪ ਲੜੋਗੇ ਮੈਂ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਜਾਖੰਡ ਸਾਹਿਬ फिर माना जा बंदा थोड़े खिलाफ लड़ेगा जे मैं हार गया तो प्रधान जी को तो असीफा दे पेचा बना पाऊंगा कि बीजेपी को प्रधान कांग्रेस को प्रधान आनंद बड़ा आएगा कौन लग है अच्छी क्यों भाई सो so, फिर फैसला जनता करेगी हार गया तो मैं असीफा दे दूंगा नहीं तो तू देखियो मेरे को आज के बाद नकली पंडोरी बोलियो नकली असलियत खघौर के में मैं डिगड़ा नहीं कर रहा हूं खघौर कह रहा हूं कह रहा। तो भाई साहब कल परसों तो राहुल गांधी को कहता कहता है वो पाकिस्तान से जो राहुल गांधी ने की क्या राहुल गांधी ने क्या कि मैं देश के नाम थोड़े तो सामने

केवल उदार लै सकता है जरा सा खिलाफ खड़ा होकर उम्मीदवार मुखानसत कर रहे हैं ए, ए बड़े रजाड़े संविधान के खिलाफ है कद कद कह दें कि राजा की पगड़ी तो नकली है ਏ ਮਗੇਰ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਇਤਾਲੀਏ ਛੋਟੇ ਲੋਗ ਸਾਡੇ ਬਰਾਬਰ ਕਿਵੇਂ ਆ ਦੇਗਾ ਮੈਂ ਕਹ ਡਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਤਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋ ਕੌੜੀ ਦਾ ਯਾਤਨ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਗਿਆ ਤੇ ਸੱਦ ਲਿਆ ਤੇ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਯਾਤਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਸਾਡੀ ਪਗੜੀ ਲਗਣੀ ਹੋਣੀ ਆ ਉਹ ਇਹ ਕਰਕੇ कि प्राप्तता मेरी कुर्सी पर राजा वेंगे पर शक्ति मैं संविधान में दी है कि कोई भी व्यक्ति राजे वे बराबर ही बह सकता है मैंने तो एक ऑफर और दे दी है मैं इनसे माफी मांग लूंगा क्योंकि उन्होंने कहा कि अब लेना होगी इधर से कोई बंदा आ जाए हम ही लड़ेंगे लोकल लेकिन अगर जाखड़ साहब भजन लाल सुनिया भजनवाल के मुंडे ने पार्टी सर्फी को दीप विशोई आदमपुर हरियाणा को पार्टी छत तो अस्तीफा देता अंख और गहर की गल है कि जलों में पार्टी सरती में अस्तीफा भी देता क्योंकि इस पार्टी ने मैं चोट बने बनिया तो ਕਹਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਜਨਾਬ ਲੜਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਆਹੀ ਸਮਾਹਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ 빙ਾਰ ਸਮਾਹਾਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਅਸੀਬਾ ਦੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਆਪ ਲੜੋ ਪਰ ਜੇ ਆਪ ਲੜੋਗੇ ਮੈਂ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ बोल ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ फिर माना जहां बंदा थोड़े खिलाफ लड़ेगा जो मैं हार गया तो प्रधान जी को तो असीफा दे पता नहीं हाँ, पेचा बना पाऊंगा अपनी बीजेपी को प्रधान कांग्रेस को प्रधान आनंद बड़ा आएगा कौन लड़े चुनाव क्यों सो so, फिर फें फैसला जनता करेगी हार गया तो मैं सीधा दे दूंगा तो तो को नकली नकली है है। नहीं तो तू के बाद नकली पंडी मत बोलियो अब नकली की असवियत और के मकान में मैं गिदरवा नहीं कर रहा हूं और कह रहा हूं